जो आप चीज़ें आप नॉर्मली अपने फ्रेंड्स के साथ डिस्कस करते हो या अपने बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड के साथ डिस्कस करते हो, क्योंकि नहीं मैं मम्मी पापा से ये चीज़ नहीं बोल सकती हूँ, या मैं अपने फैमिली मेम्बर से मुझे थोड़ा सा अनकंफर्टेबल लगता है चीज़ों के बारे में बात करने के लिए। आई थिंक ये शो इसी चीज़ को लेके बहुत ही अच्छी तरीके से इन कॉन्वर्जेशंस को नॉर्मलाइज करने की एक कोशिश की है। इतने अंडरस्टैंडिंग भाई बहन की जोड़ी देखकर हमें ट्रेलर में तो बहुत ही मज़ा आ रहा है। टेल अस कितना मज़ा आया आप लोगों को शूट करते हुए? बहुत ज़्यादा मज़ा आया हद से ज़्यादा मज़ा आया और उम्मीद करते हैं कि हमें जितना मज़ा आया शूटिंग करने में उतना ही मज़ा आएगा ऑडियंस को इस जोड़ी को देखते हुए देखने में और शो को देखने में। बढ़िया केमिस्ट्री है। आई थिंक ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। ऑफ कोर्स ऑडियंस नीड्स टू जज एंड आर द बेस्ट जजेस, बट आई थिंक ऑन द जॉब यू नो बहुत ही खूबसूरत केमिस्ट्री बनी और बहुत ही मज़ेदार सीन्स शूट हुए। और मैं तो बचपन से लारा का फ़ैन हूँ, मैं और मेरे दोस्त सारे बचपन से, मतलब टीन्स, जब हम मिड टीन्स में थे तब। और जब मैं ऑलमोस्ट 20 होने वाली थी तब। इतना फर्क नहीं है जितना आप बता रहे हैं। फिर भी नहीं तो मेरे लिए बहुत ही एक्साइटिंग था, मेरे लिए बहुत ही एक्साइटिंग था। एंड मैं काफ़ी नर्वस था क्योंकि मेरी जो इमेज थी लारा की, वो एक सुपरस्टार की थी, इतने सारे फिल्म में, इतना एक्सपीरियंस, तो इतना बड़ा पति महेश। नहीं तो मैं नर्वस था, लेकिन लारा ने वो बिल्कुल ऐसी एक चीज़, मतलब वो था ही नहीं कि कुछ इंटिमिडेट हुआ हूँ मैं, या बिल्कुल नहीं, बहुत ही इजी गोइंग, कोऑपरेटिव टीम प्लेयर हैं एब्सोल्युटली। और आई थिंक दोनों में गिव एंड टेक बहुत ही बढ़िया रहा। आई थिंक हम दोनों, आई थिंक हम इतने ईगर थे हमारे किरदारों को लेके, और इतने इन्वॉल्व थे कि आइडियाज़, सजेशंस नॉन स्टॉप थे, यू नो। और वैसे ही केमिस्ट्री बनी और हमें बहुत ज़्यादा मज़ा आया शूट करने में, और इंशाल्लाह लोगों को भी पसंद आए हमारी केमिस्ट्री और शो। आई थिंक ये भाई बहन की जो इक्वेशन है बहुत बार स्क्रीन पे पहले भी प्रस्तुत की हुई गई है, लेकिन नॉर्मली एक बहुत ही यू नो स्टीरियोटिपिकल टाइप की भाई बहन का एक रिश्ता हमेशा दिखाया गया हुआ है, जहाँ पे यू नो बहन राखी बांधती है, भाई उसे प्रोटेक्ट करता है, यू नो, या बहन की रेप हो जाती है और भाई बदला लेने के लिए निकलता है। आई थिंक लायंस गेट और कुणाल खोली जी ने एक अलग तरीके से, एक नए नज़रिए से इस सेम रिलेशनशिप को इस बार इस तरीके से इस शो के दौरान प्रस्तुत किया है। और आई थिंक जितने सारे सिबलिंग्स हैं, जिनके भाई हैं, जिनकी बहनें हैं, वो अगर इस शो को देखेंगे और वसुधा और अखिल के किरदार को देखेंगे तो आई एम श्योर उनको लगेगा कि हाँ, मैं अपने भाई से बहुत प्यार करती हूँ, या भाई बोलेगा कि मैं अपनी बहन से बहुत प्यार करता हूँ, लेकिन हमें ऐसी टाइप की एक रिलेशनशिप चाहिए जहाँ पे वो सिर्फ भाई बहन ही नहीं है, एक दूसरे के सबसे बेस्ट फ्रेंड्स भी हैं। Absolutely. और उनकी लाइफ स्टोरी भी जो है, उनकी जो बॉन्डिंग भी है, वो उनके पेरेंट्स ने उन्हें काफ़ी, मतलब बचपन में थोड़ा सा डैमेज भी किया, जैसे हम लोग हमेशा सोचते हैं कि हाँ, सॉरी, जब भी हमें अपने पेरेंट्स के बारे में शिकायत करनी है या उनका मजाक उड़ाना है, तो हम हमेशा सिबलिंग्स हमेशा एक दूसरे के बीच में ये करते, गैंग अप हो जाते हैं अपने पेरेंट्स की तरफ। तो ये भी एक अखिल और वसु हमेशा एक दूसरे के लिए, एक दूसरे के नंबर 1 सबसे बड़े सपोर्टर्स और सबसे बड़े पार्टनर्स रहे हैं, और यही आप देखेंगे पार्टनर्स इन क्राइम है। बिल्कुल बिल्कुल। Well, you know,
स्टिल इस तरीके के टॉपिक जिस पर आज भी बहुत सारे लोग हैं जो खुलकर बात नहीं करना चाहते हैं या फिर बोलते नहीं है, कई बार उस तरीके से वर्ड्स भी नहीं यूज़ करते हैं, तो उस तरीके पर कि वैसे टॉपिक पर कुछ लेकर आना और कुछ प्रेजेंट करना कितना अंडरस्टैंडिंग होगा ऑडियंसेस के लिए? देखिए, मैं सोचती हूँ कि ये जो पिछले 1.5-2 साल जो गए हैं, हम लोग एक ऐसे माहौल से गुजर के निकले हैं जो हमने पहले कभी सोचा नहीं था कि हमारे साथ या देखने भी मिलेगा हमें अपने ज़िंदगी में फ़िलहाल, जहाँ पे हम सब अपने परिवार के साथ में ही लॉकडाउन थे घर के अंदर। मतलब जी 3-4 महीने के लिए हमें, या वेदर हम लोग एक दूसरे से मतलब कनेक्ट करते थे या नहीं, हमारे पास और कोई चारा नहीं था कि हमने यहाँ इन लोगों के साथ में ही रहना था। आप अपने दोस्तों से नहीं मिल सकते थे, अपने बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड से नहीं मिल सकते थे, किसी से और दूसरे के साथ में आपका तो कोई कनेक्शन था ही नहीं। तो आई थिंक जब एक ऐसा माहौल आ जाता है जहाँ पे जो आप चीज़ें आप नॉर्मली अपने फ्रेंड्स के साथ डिस्कस करते हो या अपने बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड के साथ डिस्कस करते हो, क्योंकि नहीं मैं मम्मी पापा से ये चीज़ नहीं बोल सकती हूँ या मैं अपने फैमिली मेम्बर से, मुझे थोड़ा सा अनकंफर्टेबल लगता है चीज़ों के बारे में बात करने के लिए। आई थिंक ये शो इसी चीज़ को लेके बहुत ही अच्छी तरीके से इन कॉन्वर्जेशंस को नॉर्मलाइज करने की एक कोशिश की है। हम लोग ना कोई बोल्ड स्टेटमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं, ना कोई हटके वाला ऐसा कुछ कर रहे हैं। जो भी हमने इस शो के दौरान जो भी बात की है हमने, ये होता है हमारी ज़िंदगी में। हम रिलेशनशिप्स में पढ़ते हैं, हमारे रिलेशनशिप्स होते हैं, वेदर सीरियस हो या कैजुअल हो या जो भी है। ये सब चीज़ें कोई नई चीज़ें नहीं हैं जो हम लोग दिखा रहे हैं। इस जस्ट कि एक टाबू सी एक स्टेटस मिल गए हैं इन चीज़ों को कि नहीं, फैमिली के साथ ये चीज़ें नहीं, ऐसी चीज़ें बात नहीं करते हम लोग। तो अगर हम अपने फैमिली के साथ कंफर्टेबल नहीं रह सकते, इफ़ वी कैन नॉट बी आवर ट्रू सेल्व्स विद आवर फैमिलीज, who are we going to be our true selves with? Absolutely. तो ये एक चीज़ है कि हम कोई बोल्ड स्टेटमेंट बनाने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, सिर्फ यही कह रहे हैं कि आपके फैमिलीज जो होते हैं, आपके फ्रेंड्स भी होने चाहिए, ताकि आप जो भी कहना चाहते हो अपने फैमिली से आप खुलेआम आराम से कॉन्फिडेंटली बोल सकते हैं। Absolutely. लारा ने एक पिछले इंटरव्यू में कहा था, एक कहावत होती है, फ्रेंड्स लाइक फैमिली। यहाँ पे दिखाना चाह रहे हैं कि it could also be family like friends, and that's very important, I think. और जैसे लारा ने कहा, ये सारी चीज़ें नॉर्मल हैं। बात करने में शायद नॉर्मल नहीं है, क्योंकि लोग शर्मा जाते हैं या उनको हिचकिचाते हैं या जो भी हिचकिचाते, एम्बैरेस हो जाते हैं, लेकिन ये बहुत ही नॉर्मल चीज़ें हैं। हम सबके साथ होती है, अप्स एंड डाउन्स रिलेशनशिप में, और बात करना बहुत ज़रूरी है। आई थिंक रिलेशनशिप्स बढ़ती हैं, रिलेशनशिप्स और मजबूत हो जाती है, और एक बहुत ही मज़ेदार माहौल बनता है जब आप एक दूसरे के साथ सबके बारे में बात कर सकते हो, चाहे वो सेक्स हो, चाहे वो रिलेशनशिप्स हो, चाहे वो गलतियाँ हो, या कुछ भी चीज़ हो, डिप्रेशन हो, कुछ भी चीज़, ऐसी जो चीज़ें होती हैं। आजकल आप देखें कि बहुत सारे यंग टीनेजर्स जो हैं अपनी सेक्सुअलिटी को लेके बहुत कंफ्यूज हैं। बहुत सारे ये एक नया मैं देख रही हूँ कि ये एक नया फेज़ चल रहा है कि मैं पहले ठीक है हम लोग जानते थे कि या मैं स्ट्रेट हूँ या गे हूँ, अभी तो अलग अलग किस्म की चीज़ें आ गई है भाई, मेरे को तो समझ में ही नहीं आती है कि ये क्या क्या चीज़ें हैं। लेकिन अगर आप देखें तो ये जो पीढ़ी है, ये जो जनरेशन है, वो खुलेआम बात करते हैं अपने पेरेंट्स से भी। वो हिचकिचाते नहीं है कि उनको लगता है कि अभी मैंने कुछ नए टर्म्स सीखे हैं, पैन सेक्शुअल और ए सेक्शुअल, ये तो मुझे अभी भी फिर समझ में नहीं आते। मैं अपनी नीसे से पूछती हूँ कि भाई यहाँ आ जाओ, बैठो, ये थोड़ा मुझे समझाओ कि ये होता क्या है। लेकिन वो डरते नहीं हैं, क्योंकि वो अपने आप को लेकर बहुत ही कंफर्टेबल हैं कि ये हूँ तो मैं हूँ, ऐसे हूँ। अगर आपको इससे चीज़ से प्रॉब्लम है, वो आपकी प्रॉब्लम है, मेरी प्रॉब्लम नहीं है। तो उससे पेरेंट्स का भी दिमाग थोड़ा सा एक्सपैंड होता है, उनकी भी थोड़ी सी सोच एक्सपैंड होती है। तो ये एक नया फेज, मतलब फेज भी नहीं, आई कांट से फेज इज़ द रॉन्ग वर्ड, दिस इज़ अ न्यू वर्ल्ड। ये एक नया माहौल है जिसमें हम लोग अब आपकी चॉइस है, या तो आप पीछे की तरफ जा सकते हो, अपने जगह में डटे रह सकते हो, या वक्त के साथ आगे बढ़ सकते हो। Absolutely,
Absolutely. But you know, being a mother and in real life and playing a mother on screen कितना help करता है, you know? No, it does help, but of course, I think this is the first time that I'm playing a mother to such a, you know, aged child. तो of course, when I was approached for the show, also जब उन्होंने कहा था कि नहीं, लेकिन आपकी बेटी 17-18 साल की थी, मुझे कभी ऐसे नहीं लगा कि नहीं, मुझे इतनी बड़ी लड़की की माँ का माँ नहीं बनना है स्क्रीन पे, you know, इससे मेरी एज बढ़ जाती है. नहीं, क्योंकि इस शो में भी जिस तरीके से हमने दिखाया है, वसु अपने हाई स्कूल या कॉलेज स्वीटहार्ट से शादी करती है, बहुत जल्द उसकी बेटी पैदा होती है, तो वो शादी भी करती है, you know, अपने 20s में बेटी भी पैदा होती है 21-22 साल में. तो जब वसु इस शो में है, वो 40 साल की है, 39-40 की है ऑलमोस्ट, और उसकी डॉटर ऑलरेडी 18 इयर्स की है. तो ऐसे बहुत सारे औरतों को मैं भी जानती हूँ जिनके डॉटर्स, उनकी सिर्फ बेटियाँ नहीं हैं, उनके फ्रेंड्स, बेस्ट फ्रेंड्स भी होती हैं. तो यहाँ पे भी के एक अलग जनरेशन है, वो भी चाहती है कि उसकी माँ की ज़िंदगी ख़त्म ना हो, कि उस बस अभी वो सेपरेट हो चुकी है अपने हस्बैंड से, तो बस मतलब इसका मतलब कि उसकी ज़िंदगी ख़त्म, अभी आप घर में बैठे रहो और अभी मेरी ज़िंदगी शुरू होने जा रही है. वो केस ऐसे सोचती भी नहीं है, वो चाहती है कि उसकी माँ फिर से you know, प्यार को ढूंढे, फिर से, you know, she has the chance of falling in love. She doesn't feel कि एक ही आदमी था मेरे ज़िंदगी में और अभी ये नहीं बना तो बस हो गया, मैं बैठ जाऊँ चुपचाप. And I think that's a wonderful relationship even between the mother and daughter. Absolutely. This motivated you to create a good bond between your daughter and you? Yeah, it's a huge responsibility as a parent. मेरी बेटी फ़िलहाल रियल लाइफ में सिर्फ 9 साल की है, you know, तो अलग किस्म के, जैसे के अलग कॉन्फ्लिक्ट्स हैं उसकी ज़िंदगी में. वैसे सायरा तो अभी फिर भी बहुत छोटी है, वो मान भी लेती है, सुन भी लेती है, हाँ मम्मा कह के अभी तो अच्छा चल रहा है. लेकिन मुझे पता है कि, you know, एज अ गर्ल हमारे बीच एक मदर डॉटर की जो रिलेशनशिप होती है, उन टीनेज ईयर्स में स्पेशली बहुत ही चैलेंजिंग रिलेशनशिप होती है. बट मैं शायद थोड़ी सी अलग सोचती हूँ. ऑफ कोर्स आई फील कि आई वांट टू बी अ फ्रेंड टू माय डॉटर, बट आई एम फर्स्ट हर मदर. यू नो, तो अगर मैं उसकी बेस्ट फ्रेंड बन जाऊँ तो माँ कौन है उसकी ज़िंदगी में, उसकी माँ कौन है? तो हाँ, आई वांट टू बी अ फ्रेंड टू माय डॉटर फॉर श्योर, बट आई एम ऑल्सो हर मदर, यू नो, एंड दैट इज समथिंग दैट is very important for me to know that position in her life. Also very evident in the show. एक तो you know parents होते हैं जो अपने बच्चों को गाइड करते हैं, एडवाइस देते हैं, सिखाते. इसमें the roles are reversed, you know, not entirely but yes in places. जहाँ पर लारा का किरदार जो है वसु, वो हेजिटेट करती है कि यार मैं क्या करूं मेरी ज़िंदगी के बारे में, अब ये सब हुआ है, तो उनकी बेटी गाइड करती है उन्हें. उनकी बेटी से वो सीखती है कि हाँ यार शायद ये करना चाहिए मुझे, देखते हैं. एंड वो आई थिंक देखना और बहुत ज़रूरी है. आई थिंक पीपल नीड टू बी अवेयर that this exists, you know. Yeah, and I also feel, you know, कि as parents आप हमेशा अपने बच्चों को कहते हैं कि follow your dreams, but आप खुद अपने dreams को follow नहीं करते हो, तो बच्चे ना सुन के नहीं सीखते हैं, देख के सीखते हैं. तो अगर कोई बेटी देखेगी कि नहीं, 40 साल की उम्र में मेरी माँ अपने ड्रीम्स, अपने पैशन को फॉलो कर रही हैं, ज़्यादा चांसेस है कि वो जब बड़ी हो रही है कि वो अपने ड्रीम्स को फॉलो करे. तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू बी दैट विजुअल रोल मॉडल फॉर योर चाइल्ड. डेटिंग ऐप के सीईओ आप रहते हैं, डेटिंग ऐप वाले फंडा पर कितना बिलीव करते हैं रियल लाइफ में? मैं तो डरता हूँ ऑनेस्टली मैं तो डरता हूँ डेटिंग ऐप से. एक तो एक प्रीवियस इंटरव्यू में लारा ने कहा, एक चीज़ होती है तुम अपना प्रोफाइल बनाते हो और बायो लिखते हो और अच्छे फ़ोटो डालते हो, लेकिन असलियत में जब मिलते हो तो वो कोई और ही निकल के आता है, और यू नो तो वो उससे मैं काफ़ी डरता हूँ. लेकिन आई एम नॉट अगेंस्ट इट. आई थिंक बहुत ही बढ़िया तरीका है लोगों से मिलने का, जानने का, नए लोगों से मिलने का. आई थिंक डेटिंग ऐप से ईजी एक्सेस होता है लोगों को मिलने का, जानने का. तो बिल्कुल आई एम ऑल फॉर इट, मैं सपोर्ट करता हूँ एब्सोल्युटली. लेकिन मैं डरता हूँ खुद.
मेरा फ़िलहाल कोई एक्सपीरियंस नहीं रहा है डेटिंग ऐप पे। मैं ना डेटिंग ऐप पे हूँ, ना कभी मैंने यूज़ किया है। और आई थिंक मैं थोड़ी सी प्रीवियस जनरेशन से हूँ कि जो जिस पे ये जो नए किस्म के डेटिंग टाइप की एक मेथड आ चुकी है, उससे मैं थैंकफुली निकल गई थी इससे आने से पहले। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि एक अच्छी चीज़ है। नॉर्मली मैं इस तरीके से सोचती हूँ कि हाँ, ज़रूर लोग बोलते हैं कि नहीं, लेकिन ये लोग मिसयूज़ करते हैं, सिर्फ कैजुअल रिलेशनशिप्स बनवाने के लिए मिलते हैं। हाँ, ये भी होता है, लेकिन अलग तरीके से आई फील कि आजकल औरतों के लिए भी और मर्दों के लिए भी आपको एक चॉइस दी जाती है। आपके पास फ़िलहाल चॉइस जो है आपकी, वो थोड़ी सी एक्सपैंड हो गई है, और आप अपने ही बल पे, अपने ही चॉइस से, अपने ही कंसेंशुअली चूज़ कर सकते हैं जिन आपको जो पसंद आए, जिसके साथ आप वक्त बिताना चाहें। वो चॉइस अभी इतना ज़्यादा खुल गया है लोगों के लिए। तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप सिर्फ लाइफ पार्टनर ढूंढ रहे हैं या आप सिर्फ हुकअप करने के लिए पार्टनर ढूंढ रहे हैं। दोस्त भी ढूंढ सकते हैं। ऐसे भी हो सकता है कि आप दोस्त भी ढूंढ सकते हैं। किसी को ढूंढते ढूंढते ऐसे भी हो सकता है कि आपको दोस्त मिल जाए। तो आई फील ये लोगों को कनेक्ट करने के लिए ये एक अच्छी चीज़ है। बहुत ही अच्छी चीज़ है। मैंने कभी यूज़ नहीं किया है, तो मैं सिर्फ अपने अंदाजे से बोल रही हूँ। बट या कोई है आपके लाइफ में जिनको डेटिंग ऐप के थ्रू? हाँ, मैंने अपने दोस्त की एक प्रोफाइल ज़रूर बनाई थी। मेरे सिंगल मेल फ्रेंड है ऑल्सो, जिसका डिवोर्स हुआ था, तो हम लोग बहुत एक्साइटेड थे कि हम उसकी एक प्रोफाइल बनाने जा रहे हैं। बहुत मसालेदार वाली प्रोफाइल बनाई उनकी। फिर मैंने चेक नहीं किया कि उनके कितने स्वाइप्स आए कि नहीं आए। शायद आई डिडंट वांट टू नो आल्सो। Besides your character, what was the best part about the show? I think for me the best part is the casting that happened. The casting of everybody that's come together, from Prateek, myself, Shinova, Meng Chang, who's playing Rinzing in the show, Ayan Zoya, who's playing Ela, Meera Chopra, Divya Sethji, who's just Our absolutely parents. fabulous as our parents, Nasir Abdullah. It just मे बी ये हमारी एक लक थी कि कास्टिंग एकदम बिल्कुल सही कास्टिंग हुई, और एक एफर्टलेस, स्ट्रेस फ्री एक्सपीरियंस था इस शो बनाते हुए। ऐसा कभी नहीं लगा कि हम लोग कुछ ज़्यादा कोशिश कर रहे कुछ क्रिएट करने के लिए। जैसे आप देखेंगे पोस्टर्स भी बहुत ही एक फ्रेशनेस है, एक एक वाइब्रेंस है पोस्टर्स में। आपने ट्रेलर भी देखा होगा, तो ऐसे भी लगेगा कि एक फ्रेशनेस, एक वाइब्रेंस है ट्रेलर में। बहुत ही एफर्टलेस, एब्सोल्युटली एफर्टलेस प्रोसेस रहा है। एंड ऑफ कोर्स इसके लिए मैं बहुत क्रेडिट भी दूंगी कुणाल खोली जी को, क्योंकि उन्होंने बहुत ही अच्छी तरीके से इस पूरी चीज़ को जोड़ा है। एब्सोल्युटली। मुझे सेट पे किरदार निभाना और काम करना इतना आसान कभी नहीं लगा है मुझे इस बार इस शो पे मुझे बहुत ही इजी गोइंग एटमॉस्फेयर लगा, थैंक्स टू कुणाल सर। काश सारे डायरेक्टर्स कुणाल सर जैसे हुए। बहुत ही लीवे देते हैं, बहुत ही स्पेस देते हैं अपने एक्टर्स को खेलने के लिए, और बिल्कुल प्रेशर नहीं डालते हैं, और उससे काम और बढ़िया होता है, तो वो हमने एक्सपीरियंस किया। I think all of us experienced that with we were actually sad on the last day of filming of the show. We were actually sad that it was over. So that was the amount of fun that we had. Well, you have done first time you are playing lead for Kunal, right? Yes. Can you किया है इससे पहले? फना में, बिल्कुल। Right. लेकिन किस तरह से change देखा है आपने? Because it's been a long time when Fana was. I think अगर कुणाल के बाद एक सबसे बेस्ट जो चीज़ है, मैं वो ये कह सकती हूँ कि वो बहुत ही क्लियर हैं। तब भी वो अपने आमिर खान जी के साथ काम कर रहे थे, हु इज़ नोन फॉर बीइंग एन एब्सोल्यूट परफेक्शनिस्ट, और तब भी मैंने देखा कि कुणाल बहुत ही क्लियर थे अपने इंस्ट्रक्शंस में भी, अपने शॉर्ट ब्रेकडाउन में भी। उन्हें क्या शूट करना था, कैसे शूट करना था। एंड आई थिंक दैट्स व्हाट मेड दिस एन एफर्टलेस एक्सपीरियंस। यहाँ पे भी वो बहुत ही काम, इन कंट्रोल और बहुत ही क्लियर थे। हमने एक एक्स्ट्रा शॉट कभी नहीं लिया है कि हाँ ठीक है ये मिल गया है शॉट, अभी कुछ अलग ट्राई करते हैं। बिल्कुल नहीं, ऐसी कोई डुप्लिसिटी या कंफ्यूजन नहीं था कि ये तो मिल गया, अब देखते हैं और क्या मिल सकता है। बहुत ही क्लियर थे अपनी तरफ से कि मुझे ये चाहिए, आई गॉट इट, लेट्स मूव ऑन।
एंड आई रियली लाइक दैट. आई थिंक जब निर्देशक अपने आप से बहुत ही क्लियर, बहुत ही फोकस्ड है, तो एक्टर्स के लिए इट बिकम्स वेरी वेरी इजी टू डिलीवर व्हाट इज एक्सपेक्टेड. Pratik, आपके साइड से what will be the next which will be hitting on theaters? After this, I have a film called Cobalt Blue on Netflix. 3 दिसंबर को रिलीज होगा Netflix पे. It's a heartbreaking love story. It's a novel that has been made into a film. Yes. Yeah. And Zara ma'am, Yeah, I have. It's been a busy year for me. COVID has been very kind to me. You look at the silver linings. मैं बहुत busy रही हूँ. बहुत सारे projects हैं. Bell Bottom से लेकर Call My Agent, of course now Hiccups and Hookups, और दूसरे OTTs पे दूसरे projects भी आ रहे हैं. लेकिन उसके बारे में हम लोग बात करेंगे, of course, जब उसकी बारी आएगी. Thank you so much. बता दें कब देखने मिलने वाला है एक तब से 26 नवंबर को. 26 नवंबर को आपके स्क्रीन्स भी और स्क्रीन्स पे भी हमारी राउडी फैमिली आ रही है आपको एंटरटेन करने. Lionsgate Play पे. Lionsgate Play पे. Thank you so much. Thank you. So firstly, congratulations for Hiccups and Hookups. Kunal, starting from you, coming such kind of story or such kind of stuff from you is kind of shocking for us. Tell us something about it. क्यों? इसमें shocking क्या था? It's about relationships and it's about intimacy which is shown in a very clean way. और shocking जैसी कोई चीज़ ही नहीं है, क्योंकि shocking ये तो नहीं होना चाहिए कि फैमिली वाले एक दूसरे से विदाउट फिल्टर्स बात कर सकते हैं. शॉकिंग ये है कि ये शॉकिंग है. शॉकिंग चीज़ तो ये है कि अगर कोई फैमिली मेम्बर आपस में विदाउट फिल्टर्स बात करें उसको लोग शॉकिंग समझते हैं. ये शॉकिंग है. Looking at your previous projects, I'm talking about that. Well, actually, I had even in Hamtum, I had a girl who's a widow who falls in love again and goes and finds love again, and her mother's the one who pushes her out to go and look for love again. So if a widow can do that in Hamtum that many years back, why can't a woman in her 40s who's getting divorced do it? बात तो वही हो गई. सिर्फ here she's their life made her do it. Here it's her own choice कि भाई ये marriage work नहीं कर रही, अब मैं I will now step out of my marriage. And just because someone is 40 doesn't mean life is over. It means life can start again. At the same time, what's very interesting is कि वो 40 की है and her life is starting again, and her daughter is 18 and her life is starting. So the difference between the two, I think that makes for a very interesting story. So that's what I loved about this story, that there are people looking for love, second chance, commitment, fun, everything, which is what life is about. And I feel that, we are mature enough as a society, we have been and should be till now, to accept and see all different kinds of relationships. So, Shinoa, talking about you, tell me like how was your experience and tell us something about your character, and also we want to know that how did you get into the show? So first starting from how did I get into the show, I got an audition from Mukesh Chhabra's casting company, and then I auditioned, I sent a self-test, and they called me after a few weeks saying the director wants to meet you. And then I met him, and then he asked me if I liked my audition. I said I did not because I thought I didn't mean what I said in it, and he said, okay, she didn't like it, chalo, let's do the audition now. And I was like, okay, we're doing it. Okay, and then he made me do the same audition I did in the self-test. Then he made me do another one on the spot. And he gave me a lot of time to actually do that. It was where, can I say that? Yeah. Yeah, it was where I catch my mom in bed with a person I like. So that was my audition, and I couldn't get my head around, okay, how would I see my mom react to... how would I react to something like that? It's there in the trailer. Yeah, and then in half an hour later, I get a call that I'm selected for that role. And then I was like, oh my God, excited, of course. And my character is
So it's a teenager that's, of course, it's like she's going through all this confusion. It's like she's just she's exploring relationships in college, and she has this turbulent relationship with her mother, and then it's like this, I could understand, I could relate to her angst, and I felt that it's just, when teenagers feel like nervous, so they try to hide it by arrogance. So she's kind of like that, and she thinks she's like really cool, and yeah, she has a really good relationship with her uncle, that's Pratik Babba, the mama. Yeah. Did you ask me anything else? And I think, like she said just now, these things she could have easily shown with a friend, and you would say, "Acha, haan, ye to theek hai." Friend ke saath hi baat. But why not talk to your mother? Why not talk to your mama? Why not talk to your own people? Yeah. If you can talk to your own people, there's nothing like that. When we say friends like family, why not treat family like friends also? Yeah. So I think that's what this show is about. That's totally, the chemistry between all of us. Yeah, the chemistry between all three of us. And how open we are with each other, and how chill, and the space that they've given me to talk about myself, and to be even like, okay, fuck off, like, it's not really like, you can't really say, like, I can't be like, what the fuck in front of my mom if I see her in bed. It's just the whole equation, and I feel there are families like that, and I feel it's time when people really start talking to their parents about things and have a healthy relationship, and that's very important, because I know friends that they don't talk about sex or anything to their parents. They can't even say the word, so that's bad. I feel it's not good. Yeah. And sorry, one more thing I feel which is very important is that in all these years of cinema and TV, we barely have made anything about a brother and a sister. Yeah. We just don't explore that space. And I think that space is such an interesting space in relationships. But we just have, sadly sometimes the sister is used in a plot to get killed and for revenge on things like that, But there's so much more. Brother and sister have a bond that's unbreakable. I know I have that with my sister. And not just with my sister, even with my cousin sisters. They're like my sisters only. So I have it with them as well. So I think this is a bond that we've not explored enough, and we should explore. And we have explored in Hiccups and Hookups. Right. So my next question was regarding this only, that as you said कि भाई और बहन के प्यार के बारे में अभी तक के कोई भी इतना ज़्यादा एक्सप्लोर नहीं करता है. बट when we talk about this, do you think कि ऐसा हो सकता है कि besides a subject या फिर besides a topic जहाँ पे आप relationship के बारे में बता रहे हैं या फिर family के बारे में बात कर रहे हैं, उस पर ना focus करते हुए जो audiences है वो किसी और चीज़ पर भी focus कर सकती है? Well, audience, देखिए, we've given like a buffet of emotions and buffet of scenes in this, things in this show. There's friends, there's brother, sister, there's mother, there's parents on both sides, her parents and her parents' parents, their relationship. Yeah. So it's a very fun thing of Lara and Pratik's characters' relationships with their parents and her relationship with Lara as a parent. और कितना फ़र्क है दोनों में, कि generations में भी फ़र्क आ जाता है कभी-कभी. So I think that is what is interesting, कि when we explore that, and all that is there in one show. So you get comedy, you get some masala, you get some sensuousness, you get some brother-sister, you get mother-daughter, both sides. So it's a lot of fun, and it's a bharpoor family package. So did your mom saw the trailer, and what was her Oh, reaction? she loved it. My dad, everybody loved it. I think I am excited, but I'm not able to show the excitement usually. And they're like, and they scream out loud, and they get very excited that wow. And they loved the trailer. I think all my friends have been promoting it. All my family members are crazy about it, and we've got like a really good response, especially on the trailer. It's like crazy. So I'm excited. So if I'm not wrong, Lara is playing the lead for you for the first time, right? Yeah. So although you have worked, like she have done a cameo for you. Yeah, she did a cameo in Fanam, one day's role. Yeah. But you're working. Yeah. So tell me, like, what took
took this long for you to work with her? Like, That I don't know why actually we took so long to work together. That was of course just a one-day walk-in part, one scene where she was there, and after that we've been in touch for like birthday parties of our daughters. She's come for a couple of birthday parties of my daughter, and we've been in touch socially. We've met, and we always got along very well. But strangely, we didn't work together. But now when we work together, we really hit it off from day one. And it was very, very comfortable working with her. We just like, I mean, as a director and actor, we hit it off instantly. And we understood each other. We understood the space we're coming from. We had a lot of discussions before the shoot about the character and how we're going to play it, and even on set. And then it was just smooth sailing. Also, you know, it is not, in the trailer, you might have seen a few steamy scenes or hot scenes and all. But that's only part of it. Yeah. And that's just a part of the narrative. It's not the show. It is not what the show is about. It is genuinely an integral part of the show. It is not कि OTT है तो चलो compulsory sex scene डालते हैं, compulsory making out scene डालते हैं. ऐसा बिल्कुल नहीं है. They are there for a reason, and each one is different from the other. So that's the fun part of it. Like you might have seen 4, 5, but they're all different, and they're all different plot points. Strangely, the sensuous scenes, the sex scenes are all plot points, and they make the plot go forward, and they have a reason why they're there, and they're all very real reasons. And that's the beauty of this, that you'll see that in the OTT space, it's being used as a narrative, not as a. That's not what the show is about. Yeah. That's just one of the things that happened to be there. right. So, Shinova, when you auditioned for your, character, were you already aware about Lara and Pratik? No, I was not. I was told that when I got selected, that they're going to be there, and then to You knew it's a show that I'm directing, or you didn't know no, that? I also? did not know. Oh, When you I knew auditioned, nothing. I knew nothing. Oh, okay. When so I you just auditioned, auditioning. I Okay. knew, okay, it's Chhabra sending me, I want to give it. And then when I met him, of course, before meeting him, I got to know that I'm meeting him. And then I saw the films he's done, and they are my favorite films. And so then the excitement just started on another level. Yeah. So, sir, talking about you, it's been a long time जब आप, कुछ आया नहीं था from your side. What was the reason for that? Well, I think it's just life. 1, 2 things didn't do so well. So it happens, but now, I mean, there's going to be a lot that you will see and keep seeing. This year, Jan, I think, Lahore Confidential release. Then in May, Ram Yug release, my my web series. Yeah. Now this is going to come out. I've already finished shooting for a film. I've just got 1 day's work left in that film. So that film is going to be there. Then, so let's see. Hopefully, now there'll be a lot more coming. So what will be the next release from your side? Next will be the film that I've done. Okay. I've done a very sweet love story. So that should come out next year, early next year, first half of next year. I can't say the name and all that right now because I'm under contract. But it's with Geo Studios, and they'll be making all the announcements soon. Yeah. So, Shinova, how much did you love her, and are you going to work with her again? Oh yeah, of course. And I'm not just saying it because she's sitting here, but because, see, when you work with somebody and you like their work and you have a good equation, there's no reason why you wouldn't work with the person again. And of course, I'll have to wait and see the appropriate role. Because when I saw her test, we saw so many tests. We saw so many tests. I saw her test and I was like, I like this girl. And the strange part was that everybody who saw the test said that. She's very natural. She's actually not acted. She's been natural. That's her strength. That I'm getting to know from that. And sometimes I would tell her also, okay, you're trying to act now. Acting mat kar. Just be. So lastly, Shinova, you might be now confident enough, to face the camera because you have already faced the camera. And up to, all these other confidence are there. Any other project which you are in? I'm still auditioning. I'm still in the process. I'm just, yeah. Okay, lastly, बता दें कब आने वाला है? 26th November on Lionsgate, and Lionsgate is also there on Apple TV and on Amazon and on Geo. So it's there everywhere. So there's no excuse for you not to watch it. So you can see it on all these platforms. Wow. Please watch it, guys.
Thank you so much. Thank you. Thank you. Take out the mic. नहीं